अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ सब लोग ठीक होंगे और खुश होंगे तो दोस्तों जो रेसिपी मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ वो बहुत ही ज़बरदस्त बहुत ही इजी और सबको खुश कर देने वाली रेसिपी है जी दोस्तों जो रेसिपी है वो है जी गिलाफ़ी कबाब की रेसिपी ये आपकी रेसिपीज़ में सबसे टॉप रेसिपी होने वाली है तो कोई भी स्टेप मिस मत कीजिएगा चले आए रेसिपी की तरफ चलते हैं यहाँ पर मैंने लिया है बोनलेस चिकन जो कि है वन के जी अदरक लहसुन का पेस्ट है टू टेबल स्पून इसको हम पहले मैरिनेट करेंगे गरम मसाला है वन टीस्पून मैरिनेशन करनी इसकी बहुत ज़रूरी है यहाँ पर जावत्री पाउडर है वन फोर्थ टीस्पून ये बहुत कम मकदार में जाएगी वरना जो कबाब का टेस्ट है वो अच्छा नहीं रहेगा नमक टू टीस्पून वैसे आप ले लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग फ्लेवर रेड चिली पाउडर है जी टू टी और ज़ीरा पाउडर है वन एंड हाफ़ टी स्पून अब हम इसको अच्छे से मिक्स करके मैरिनेशन के लिए रख देंगे मेरे चैनल पर अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दें ताकि मेरी हर रेसिपी आप तक पहुंच सके रेड कलर का जो बटन नीचे सब्सक्राइब वाला वो आपको नजर आ रहा होगा उस पर क्लिक करना है आप लोगों ने और जिन लोगों ने मुझे सब्सक्राइब किया है उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मुझे सपोर्ट किया और आगे भी सपोर्ट करते रहेंगे तो जी दोस्तों इसको कवर करके हम तकरीबन एक घंटे के लिए इसको रेस्ट पे रख देंगे उतनी देर के लिए हम अपने बाकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं और जो बाकी के स्टेप्स हैं उनको देख लेते हैं यहाँ पर मैंने बादाम लिए हैं पंद्रह से सोलह उनको मैं अच्छे से फाइन पाउडर तैयार कर लूंगी चोपर में इस रेसिपी की जो मेन इंग्रेडिएंट है, एक तो वो बादाम है एक जैव्री पाउडर है और तीसरा एक और इसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट है जो इसको बहुत ही ज़बरदस्त बहुत ही आला टेस्ट देता है और जिसकी वजह से ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं तो रेसिपी को देखते रहिएगा और देखिएगा वो थर्ड इंग्रेडिएंट कौन सा है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बादाम का जो पाउडर है वो बहुत ही फाइन पाउडर तैयार हो चुका है इसको मैंने बर्तन में निकाल लिया जी दोस्तों मैरिनेशन किए हुए तकरीबन टाइम गुजर चुका है अब मैंने यहाँ पर पुदीने के पत्ते लिए हैं जो कि हैं वन टेबल स्पून सबज़ मिर्ची हैं जी तकरीबन पाँच से छः जिनको मैंने मोटा मोटा काट लिया क्योंकि हमने इनको चॉप ही करना है और ब्राउन किया हुआ प्याज है वन थर्ड कप इन कबाब में जो एक फ्लेवर और बहुत ज़्यादा मुनफरिद आता है वो इसकी वजह से है जो हमने प्याज को ब्राउन किया हुआ है इसको हम अच्छे से चॉप कर लेंगे बारीक चॉप कर लेना है चॉप करने के बाद फिर हम अपने नेक्स्ट की तरफ चलते हैं रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा और मुझे इनकरेज कीजिएगा मोटिवेशन दीजिएगा ताकि मैं आपके लिए मज़ीद इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ लेके आती रहूँ जी ये चॉप हो चुका है अब जो थर्ड मेन इंग्रेडिएंट था वो जी है चेडर चीज वन कप है जो इसमें हम चॉप करेंगे इसके साथ कबाब इतना का और इतना सॉफ़्ट बनेगा कि आप लोग बाकी तमाम बाजार के जो कबाब हैं वो सब भूल जाएंगे तो और तरह के भी कबाब्स होते हैं सादा कबाब रेशमी कबाब चीज़ कबाब लेकिन इस कबाब की तो बात ही कुछ और है तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको किस तरह बारीक चॉप कर लेना बिल्कुल इस तरह का बारीक चॉप करके जो बादाम का पाउडर तैयार किया था वो डाल देंगे और जो चिकन को मैरिनेट करके रखा हुआ था वो डाल के इसको मज़ीद चॉप करेंगे ताकि जो चिकन है वो बिल्कुल कीमे की फॉर्म में आ जाए बिल्कुल फ़ाइन सा कीमा तैयार हो जाए वैसे तो ये रेसिपी जैसे भट्टी में हम बारबी क्यों तैयार करते हैं वैसे ही बननी चाहिए लेकिन इस टाइम पे मेरे पास बट्टी अवेल नहीं थी तो मैंने इनको ग्रिल पैन पे ग्रिल किया था आप लोगों के पास दोनों ऑप्शंस हैं आप किसी भी तरह से इसको बना सकते हैं लेकिन अगर आप इसके बेस्ट रिजल्ट्स लेना चाहते हैं तो फिर आप इसको कोयले पे ही बनाइएगा जी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कीमा चॉप हो चुका है मुकम्मल अब हम इसको मैं आपको दिखाती हूँ ये किस फॉर्म में होना चाहिए बिल्कुल स्टिकी सी फॉर्म होनी चाहिए बहुत पतला लिक्विड सा नहीं होगा ये देखें और हाथों को भी इतना चिपकता नहीं है देख सकते हैं कि हाथों को भी इतना नहीं चिपक रहा चलिए अब इसको मैं बर्तन में निकालती हूँ और बर्तन में निकालने के बाद हम इनको कबाब की शेप देते हैं यहां पर मैंने एक चौप की हुई एक कप शिमला और प्याज दोनों को मिला के एक कप है। लिया है जो मैं एंड पे इसके ऊपर लगाऊंगी यहाँ पर मैंने हाथों को ऑयल से ग्रीस करने के बाद कबाब का मिक्सचर लिया है जिसको मैंने रख के और ये मैंने स्क्वायर आपको बनानी बताई थी कि शाशलिक स्टिक्स ले लें उनको रैप करके तो आप घर में इजीली स्क्वायर बैंड बना सकते हैं अब इस पर हम कबाब की शेप देंगे शेप देने के बाद इसके ऊपर जो मैंने वेजिटेबल्स अगर आप चाहें तो इन वेजिटेबल्स में टमाटर अगर आपके पास रेड शिमला मिर्च है रेड शिमला मिर्च येलो है तो येलो आप वो इसके ऊपर लगा सकते हैं मेरे मैंने इस टाइम इस पर प्याज और जो शिमला है ना ग्रीन वाली वो चॉप की हुई यूज़ की है अब आप इसको कबाब को इस प्लेट में रख के भी लगा सकते हैं इसके ऊपर ये दूसरा तरीका मैं आपको नेक्स्ट जब कबाब बनाती हूँ तो उसमें दिखा देती हूँ कि उसको किस तरीके से लगाएंगे मेरे ख्याल से जो दूसरा तरीका है वो ज़्यादा इजी है और उससे हर तरफ बराबर एक जैसा लग जाता है और जा ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा लगता है चलें इसी तरह कबाब बना के तो हम रखते हैं मैंने इन कबाब्स को बनाकर हाफ़ फ्राई करके तो फ्रीज भी कर लिया था और बहुत इजी हो जाता है जब ये हाफ़ फ्राई हुए हों कोई भी गेस्ट आए आप फोरी इसको निकालें तो फ्राई करें थोड़ा सा टाइम लगता है और मेहमानों को सर्व करें ये बहुत ही इजी डिश है आप चाहें तो खाने में लंच में बच्चों को स्कूल में दे सकते हैं और वैसे भी टी टाइम में स्नैक्स के तौर पर भी ये बहुत मज़े की डिश है ज़रूर बनाइएगा ज़रूर ट्राई कीजिएगा मुझे इसका फीडबैक दीजिएगा मैं आप लोगों के फीडबैक का इंतजार करूँगी अब आपको मैं दूसरा तरीका बताती हूँ इसके ऊपर वेजिटेबल्स लगाने का इसको हम स्क्वायर के ऊपर से उतारेंगे नहीं इसके ऊपर लगा रहने देंगे और वेजिटेबल्स लगाएंगे उसके बाद हम इसको उतारेंगे हाथों को हमने ऑयल से ग्रीस किया होता है और ये हमारे हाथों पे इजीली चिपक जाती है चिपका कर तो हम इसको कबाब को राउंड जैसे शेप देते हैं उसी तरह शेप देंगे तो ये इसके अंदर इसके ऊपर लगती जाएगी चले अब मैं बाकी के तमाम कबाब्स बनाने के बाद आपको दिखाती हूँ और फिर हम इनको फ्राई करते हैं मुझे इस टाइम पे लगा था कि थोड़ा सा जो मिक्सचर है वो ज्यादा है कबाब टूट ना जाए तो मैंने जो एक्स्ट्रा लगा उसको उतार दिया आप लोग भी जिस जहाँ पर आप लोगों को साइज़ बैलेंस लगे आप लोग बनाइए ये देखिएगा ये मैंने तमाम कबाब्स तैयार कर लिए हैं अब इनको मैं थोड़े से ऑयल में हाफ़ फ्राई करके तो इनको फ्रीज़ कर लूँगी और कुछ कबाब मैं आपके साथ इस टाइम रेसिपी में वीडियो में फुल फ्राई करने के बाद आपके साथ शेयर करती हूँ जो तो इसकी फाइनल लुक है जी दोस्तों यहाँ पर मैंने तकरीबन टू टेबल स्पून के करीब ऑयल लिया है ग्रिल पैन में और इसको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लेना है ग्रीस करने के बाद इसमें हम कबाब फ्राई करेंगे चलें जी अब इनको हम बहुत मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे ज़्यादा तेज़ी से फ्राई नहीं करेंगे उससे क्या होगा कि जो वेजिटेबल्स हैं वो जल जाएंगी और कबाब अंदर से अच्छे से कुक नहीं होगा देखिए ग्रिल पैन पे भी इसकी कितनी खूबसूरत शेप आई है बिल्कुल ऐसे जैसे कि हमने इसको भट्टी पर बनाया है लेकिन मैं आपको खुद बता रही हूँ कि मैंने इस खुद ये मेरा जो ज़ाती राय है ना वो उस पर बहुत मज़े की बनती है मैं काफ़ी दफ़ा ये बना चुकी हूँ लेकिन ये फ़र्स्ट टाइम है कि मैंने वीडियो में ग्रिल पैन पर बनाए हैं चले जी ये कबाब हमारे तैयार हो चुके हैं अब इनको मैं डिश में निकालती हूँ और इसको हम जबरदस्त रायते के साथ मिंट रायते के साथ इसको सर्व करते हैं और जल्दी जल्दी से टेस्ट करते हैं यकीन करें बहुत सॉफ़्ट हैं कि पकड़ने में पता चल रहा है कि कितना सॉफ्ट है कबाब और बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है खा के पता चलेगा कि यमी कितना है तो चले आए जी अब हम इनको टेस्ट भी करते हैं जी दोस्तों ये है जी कबाब की फाइन फुल एंड फाइनल लुक उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आने वाली है आपके घर वालों को भी और मेहमान तो आपकी तारीफ़ें करते नहीं थकेंगे तो जी दोस्तों अब मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी अपना ख्याल रखिएगा दुआओं में याद रखिएगा आपसे फिर मिलती हूँ किसी बहुत अच्छी सी और चटपटी रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़